वेलकम टू आर न्यू वीडियो। साढ़े सामने बैठी ने सुमन जी, एज इज़ 48 ईयर्स ओल्ड। शी इज़ अ डायबिटिक पेशेंट। ठीक है, साढ़े को कंप्लेंट लेके आई सी, इन्होंने डायग्नोसिस फ्रोजन शोल्डर सी। शी इज़ अनेबल टू लिफ्ट आर्म, दैट इज़ अ फ्लैक्शन एंड इंटरनल रोटेशन, पीछे नहीं कर पा रही सी। आज उन्होंने खुद पूछ दिया इन्होंने की डिफिकल्टी सी। सुमन जी, तनकी की प्रॉब्लम हो रही सी अच्छा, मेरे दोनों शोल्डर बिल्कुल काम नहीं सी कर रहे, ना मेरी बाजू ऊपर जा रही सी। इतनी पेन सी कि मैं लेट भी नहीं सी सकती, बहुत ज़्यादा पेन सी। पर जिस दिन मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ आई हाँ, एक दिन ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੇਰੀ पेन ਦਾ ਇੰਨਾ ਕੁ ਰਿਲੀਫ ਮਿਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸੋ ਸਕੀ ਹਾਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। वेरी नाइस। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तुसी हुण बाजू पर वगैरह कर पा रहे हो? हाँ बिल्कुल, मेरी बिल्कुल Normal? बाजू, हाँ बैक पे भी जा रही है और पेन बिल्कुल ठीक है मेरी, और बाजू मेरी दोनों ऊपर बड़े आराम ਨਾਲ जा रही है। मैं एक्सरसाइज भी कर पा रही हूँ। बहुत अच्छी बात है। कोई ऐसी कोई घर के कामों में कोई दिक्कत तो नहीं नहीं, आ रही? पहले थी मेरी जब पेन थी ना, अब मैं बिल्कुल आराम से सब काम कर लूँ। बहुत बढ़िया। साथ में आपकी दूसरी कंप्लेंट एक और आई थी कि आपकी हाँ, मेरा हाथ नहीं चल रहा था। हाँ। हाथ में बहुत पेन थी, कल मैंने उसका भी ट्रीटमेंट करवाया। आज मेरे को वो भी बिल्कुल आराम है, पेन मेरी बिल्कुल। बहुत अच्छी बात है। अच्छा, आप मुझे बता रहे थे कि आपको और दूसरे डॉक्टर्स ने स्टीरॉयड वगैरह सजेस्ट किया था कंधे में लगाने के लिए। हाँ, पर मैंने वो करवाया नहीं। मेरे को डॉक्टर ने सलाह दी थी, पर आपका मेरे को किसी ने बताया तो मैं फिर इधर आई। आपने मेरे को अच्छी सलाह दी और मेरा अच्छा ट्रीटमेंट किया और अब मैं बिल्कुल ठीक। बहुत अच्छी बात है। मेन मकसद हमारा वीडियो बनाने का यही होता है कि चाहे सुमन जी हो, ये फ्रोजन शोल्डर कंप्लेंट लेके और रेडिएटिंग पेन अलग से जा रही थी, इनकी थोड़ी पुरानी भी थी, और ऐसे कोई भी पेशेंट हो, किसी को भी सर्जरी या स्टीरॉयड इंजेक्शंस या ऐसी कोई भी हेवी पेन किलर डोजेस अगर कोई रेगुलर पैटर्न पे खा रहा है और उसको गाइडेंस नहीं मिल रही है कहीं से, हम ही चाहते हैं कि आप हमारे पास आइए, हमसे बात कीजिए, हैव अ गुड कंसल्ट, हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम को समझिए। जो इंसान अपनी तकलीफ को जान लेता है, आधा इंसान वही ठीक हो जाता है। जैसे ही आपको अपनी प्रॉब्लम का पता चलेगा, डूज एंड डोंट्स क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, आपको पता चल जाएगा कहाँ पर आप गलत हो रहे थे जिसके कारण ये पैदा हो गई दर्द। जब आप ये सारी चीज़ें जान जाएंगे तो आपकी रीअकरेंसेस दोबारा होना वो ख़त्म हो जाएगा। बहुत लोग कहते हैं कि सर हम एक बार करवाते हैं बार बार फिर हो जाता है, कोई फ़ायदा नहीं है। बट अगर हम अपनी हरकत सुधारते हैं तो डेफिनेटली बेटर हो जाते हैं। जैसे एक इंसान को पता है कि बर्फ़ खाने से उसका गला खराब होना ही होना है, फिर भी वो बर्फ़ खाएगा और एक्सपेक्ट करेगा कि दवाई रिजल्ट नहीं दे रही है, दैट मीन्स वो थोड़ा बेवकूफ़ी कर रहा है। ठीक है, जैसे हम अगर हम बर्फ़ नहीं खाएंगे तो डेफिनेटली हमको पता है बेटर हो रहे हैं। ठीक है, यही चाहते हैं कि आप हमारे साथ कंसल्ट कीजिए, हमको ऐसे प्यार देते रहिए, हमारे साथ रहिए, और कहीं पर भी आप जाइए, ज़रूरी नहीं है स्टीरॉयड खाना लगवाना, पेन किलर्स लेना, कंसल्ट कीजिए, कहीं ना कहीं सोल्यूशन ज़रूर मिलेगा। स्टे ट्यून्ड विद अस। थैंक यू।